द एनवायरनमेंट डे। मतलब आपने क्या बोला? द एनवायरनमेंट डे, बट द एनवायरनमेंट डे होता है। नहीं मैम, द वर्ड भी तो होती है ना, द वर्ड ठीक है, तो इन्वायरमेंट दी इन्वायरमेंट होगा। द भी बोलते हैं, डी भी बोलते हैं, जी भी। क्या आप भी कंफ्यूज हो टी एच ई को दी कब बोलते हैं और टी एच ई को द कब बोलते हैं? तो जब भी टी एच ई फॉलो करता है किसी भी वर्ड को जो स्टार्ट हो रहा है वॉवल साउंड के साथ, फॉर एग्जाम्पल एनिमल, एलिफेंट, तो हम बोलते हैं दी एलिफेंट, दी एनिमल। तो जब भी टी एच ई फॉलो कर रहा है नॉन वॉवल साउंड के साथ स्टार्ट हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल कंप्यूटर, टेलीविजन, तो हम क्या बोलते हैं? द टेलीविजन, द कंप्यूटर। तो ऐसे और बहुत सारी कंफ्यूजन दूर करने के लिए फॉलो करो स्टारगेट एजुकेशन को एंड कीप वॉचिंग अस।